गाइस, आपने बहुत बार नोटिस किया होगा कि जब भी आप किसी को छींकता देखते हैं या फिर आप खुद जब छींकते हैं तो आपको बोला जाता है गॉड ब्लेस यू। बट क्या आपको पता है कि ऐसा आपको क्यों बोला जाता है? गाइस, इसके पीछे का साइंटिफिक फैक्ट ये है कि छींकने पर हमारा दिल कुछ मिली सेकेंड के लिए काम करना बंद कर देता है। इसीलिए आपको बोला जाता है गॉड ब्लेस यू। क्या आपको ये फैक्ट पहले पता था? और अगर नहीं तो ऐसे ही और फैक्ट जानने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।